अस्सलामुअलैकुम, मैं पीस बी अपॉन यू। यू आर वाचिंग देवनार डायरीज और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और हर बार की तरह इस बार भी बहुत ही बेहतरीन चीज़ नायाब कोटा लेकर के आया हूँ। माशाल्लाह रुबाब हो तो ऐसा। वीडियो पूरे एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आगे बकरे की पूरी डिटेल्स बताऊँगा। ये अवेलेबल है फॉर सेल, हैंडसम गोट फार्म, जूनागढ़, गुजरात। तो माशाल्लाह से जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हाइट देखिए, लेंथ देखिए, रुबाब देखिए, झालर देखिए। माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन कोटा अवेलेबल है फॉर सेल। जैसा मैंने बताया, हैंडसम गोट फार्म, जूनागढ़, गुजरात। 8128017017 आरिफ भाई का नंबर है। इस वीडियो के टाइटल में इस वीडियो को एक नंबर दिया गया है, तो जब भी आप आरिफ भाई को कांटेक्ट करें वो नंबर ज़रूर मेंशन कीजिएगा। तो बहुत ही बेहतरीन चीज़, जैसा मैंने बताया, रुबाबदार, झालर, फ्रेम, हाइट सब बेहतरीन है। और इसकी डिटेल्स कुछ इस तरह से है। माशाल्लाह से 6 दांत पे है और 37 प्लस की इसकी हाइट है और 60 केजी प्लस इसका वेट है। तो बहुत ही बेहतरीन चीज़। जो भी भाई इंटरेस्टेड है, जल्द से जल्द आरिफ भाई को कांटेक्ट कीजिए। माशाल्लाह काफ़ी एक्टिव और हेल्थी बकरा है। एक बार फिर से इसकी डिटेल्स बताता हूँ। ये जो है अभी 6 दांत पे है, 60 केजी प्लस इसका वेट है और 37 प्लस इसकी हाइट है। कोटा बकरा बहुत ही शानदार, कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही बेहतरीन, काफ़ी एक्टिव, खड़े सिक्के का बकरा है। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड है, जल्द से जल्द कांटेक्ट कीजिए। इसके अलावा अगर आपको अपने बकरों की वीडियोस मेरे चैनल पे अपलोड करानी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा कांटेक्ट नंबर है, आप मुझे व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। तो बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, आपका फीडबैक दीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाइए ताकि आपको इस तरह के वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे और मैं एक से एक बेहतरीन चीज़ जो है आपके सामने लाता रहूं, आपको दिखाता रहूं। तो आज के लिए बस इतना ही। अंटिल देन, पीस। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।